तो गाइस ये देखिए, आज कचार में बहुत ज़बरदस्त काम चल रहा है। अभी सेंटी लोड हो रहा है। ये देखिए पॉकलाइन मशीन अभी सेंटी लोड कर रहा है। बहुत ज़्यादा पत्थर रखा हुआ है, ये देख लीजिए। और ड्राइवर भाई मेरा साथ बातचीत कर रहा है, ये देख लीजिए। बहुत बड़ा बड़ा मशीन भी यहाँ पे रखा हुआ है, ये देख लीजिए। अभी काम चल रहा है, अभी सीजन टाइम आ गया ना, इसीलिए ज़बरदस्त काम चल रहा है। क्या हुआ भाई?